ये अदरक है, इसको हमने घिस लेना है। आज खांसी की दवाई बना रहे हैं हम, और इससे छोटे बड़ों जिसको भी खांसी हो रही है वो ले सकता है। तो ये देखिए, हमने इसको रस निकालना है घिसने के बाद। अब हम इसमें डालेंगे काली मिर्च और लौंग का पाउडर, जो मैंने पीस के बनाया था। ये 2 टाइम की दवाई मैं बना रही हूँ। ये देखिए, थोड़ा सा काला नमक है और थोड़ी सी हल्दी है। 2 चम्मच के करीब हम शहद डालेंगे। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। बड़ों को 1 चम्मच और छोटों को आधा चम्मच दिन में 3 बार दें, आराम मिलेगा।